सर ये सब अपना इधर ट्रंकिंग का जो वॉल पे ट्रंकिंग घुमा है उसका कवर पूरा खोल खोल के रखा है इधर ऐसा कैमरा का वायरिंग डालने के लिए। ये पूरा अपना डीजी तक के लिए अपना इलेक्ट्रिकल रूम से लेके पूरा लास्ट डीजी 125 केवीए का डीजी का उधर तक ये कवर सब ऐसा खुला करके छोड़ा हुआ है। ये देखिए इधर भी ऐसा ही फेंका हुआ है, ये वापस टाइट करके लगाया नहीं है लोग ने। ये पूरा ये देखिए ये पूरा इधर है ना ऐसा खुला रखा है खोल के। ये नीचे रखा है ऐसे गिरा के। ये अपना 125 केवी का डीजी का इधर